Assalamualaikum everyone, we are back with a new video as it's been a while since we made a video. So आज हमने सोचा जो हमारे न्यू प्रोडक्ट्स हैं इस बारे में हम अपनी ऑडियंस को भी बताएं. So without any further delay, let's proceed. तो जो आज का हमारा जो मॉडल है डेनस्टार IP फ़ोन्स का है, एंट्री लेवल IP फ़ोन्स है, न्यूली इंट्रोड्यूस्ड हुए हैं. तो विदाउट एनी फर्दर डिले हम अनबॉक्स करते हैं. तो सबसे पहले हमारे पास है IP फ़ोन. As you can see, clean, elegant. ये हमारा कॉर्डलेस आ गया. फिर हमारे पास पोर्टेबल स्टैंड. Basically this is the look of the IP फ़ोन और इसका मॉडल नंबर है C60S. अब मैं इसके फंक्शन आपको बता देता हूँ. ये हमारा डिस्प्ले है, स्टैंड है, ये अडेप्टर कॉर्ड है और ये हमारे पास डुअल 100 बेस के इथरनेट पोर्ट्स हैं. So that's it from the unboxing of C60S.